आज मैं आपको गुज्राट की मिनी मसाला कोचोडी बनाना सिखाऊंगी यह बहुत ही तेस्टी, क्रिस्पी और चट्पटी स्नेक है इसे आप हरी चाटनी और चाय के साथ खा सकते हैं मिनी मसाला कोचोडी को आप काफी दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और कुपिंग टिप्स जानने के लिए इस विडियो को एट तक चरूर देखें मिनी मसाला कोचोडी बनाने के लिए हमें चाहिए देड़ कप मैदा, पानी, तेल और हाफ टी स्पून नमक तिलिंग के लिए हामें चाहिए फाइब टेबिल स्पून बेशन, एक टेबिल स्पून आमचूर पौडर, चाब सुकि लाल मिर्च, तो यलाइची, दो लांग, चार काले मिर्च, तार चिनी, वान अद हाफ टेबिल स्पून जीरा एक टेबिल स्पून सॉफ, हाफ इंच की ट्वी शॉट, हाफ टीश्पून गार्लिक हाब्स, एक टीश्पून नमक, वान अद हाफ टेबिल स्पून धनिया, एक चुटकी हींग, और हाफ टीश्पून आजवान सबसे पहले हम डो त्यायर करेंगे, अब मैदे में हाफ टीश्पून नमक डालेंगे, और तू टीश्पून टेल डालेंगे, अब अच्छे से मिला ले, अब थुड़ा थुड़ा पानी डालके आटे को गुंद लेंगे, सारा पानी एक साथ ना डाले, इससे डो अच्छा नहीं बनेगा, हमारा डो त्यार हो गया है, डो ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, अब हम हाथ में थुड़ा तेल लगा कर डो के उपर लगा लेंगे, डो को 20 मिनिट तक ढख कर रख देंगे, इसी बीच फिलिंग भी तयार कर लेंगे, अब गरम कडाई में एक एक करके सारे मसाले डाल दे, सुखी मीर्ची स्वाद अनुसर डाले, इसे एक मिनिट तक भुन ले, अब मसाले को प्लेट पर ठंडा होने के लिए रख दे, अब बैसन को एक मिनिट तक भुन लेंगे, अब भुने होये मसालो को ग्राइंडर में डाल देंगे, इसमें नमक और आमचूर पावडर भी ऐड़ कर देंगे, मसालो को हम दरदर अपिशेंगे, अब बावल में मसालो को डाल देंगे, और इसमें भुना हुआ बैशन मिक्स कर लेंगे हम डो को फिर से गुंद लेंगे से छोटी छती लोई निकाल लेंगे ऐसे ही सारे लोई बना लेंगे अब एक लोई लेकर हत्य लोई के बीच रोल करके इसके बीच थोड़ा तेल लगाकर अंगूटार उंगलियों को साथ ऐसे कोटोरी बनाके इसमें मसाला भर देंगे इसे अच्छे से सील करके दवा देंगे ऐसे ही हम सारे कोटोरी बना लेंगे कड़ाई में तेल गरम करके एक एक करके कचोड़ियों को डाल देंगे एक बार में आठ से नौ ही डाले फ्लेम को मिडियाम लोपारी रखे इसे बीच बीच में पलट दे जब तक न ये गोल्डेन ब्राउन हो जाए देखिए हमारा कोटोरी तयार है हमारा मिनी मसला कोटोरी बहुत ही क्रिस्पी बना है आप इसे थन्दा होने के बाद ही दो हफ्तों तक एर्टेट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं कर दो हमारा मिनी मसला कर दो है झाल झाल